नमस्कार दोस्तों, मैं शिव गुरु आयुर्वेदा। आज मैं उन मेरे भाई बहनों बच्चों के लिए बताने जा रहा हूँ जिनको बहुत ज़्यादा खांसी है और काफ़ी टाइम से खांसी है। सिरप वगैरह ले रहे हैं, ठीक नहीं हो रही, दवाइयाँ ले रहे हैं, ठीक नहीं हो पा रही है। तो देखिए, मैं आपको बहुत अच्छी औषधि आज बता देता हूँ। ये पहचान लीजिए, ये जो औषधि है इसको बड़ी दुद्धी के नाम से जाना जाता है। ये औषधि आप ले लीजिए, इसको इतनी मात्रा में ले लीजिए जितना मैंने ले रखा है। इसको आपका ना, ये जो पत्तियां हैं इसकी, ये तोड़ लेनी है और आपको इसमें डाल लेनी है तुलसी की पत्ती और थोड़ा सा अदरक। आप ये ले लीजिए, 1 गिलास पानी में आप रखिए। जब गिलास का पानी आधा रह जाए तो आप सिप सिप करके उसको पीजिए और आपकी कितनी भी पुरानी खांसी है 2 से 3 खुराक में आपकी बिल्कुल बंद हो जाएगी। अगर आपको अस्थमा की भी प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक हो जाएगी। ज़रूर प्रयोग करिएगा ये नुस्खा। बाकी अगर किसी को बच्चेदानी में सिस, गांठ, रसोली या फिर किसी को गर्भ ठहरने में कोई दिक्कत आ रही है या कहीं पथरी है किसी के, तो उसके लिए भी हमसे संपर्क कर सकते हैं। हमारे स्क्रीन पर आपको नंबर मिलेगा, तो ज़रूर संपर्क करिए और ये ज़रूर यूज़ कीजिएगा। देसी नुस्खा है, रामबाण नुस्खा है। नमस्कार।